हुजूर ने फरमाया जो रमज़ान में इबादत कर ले ना, ईमान के साथ रमज़ान में इबादत कर ले, अल्लाह उसके पिछले सारे ही माफ़ फरमा देता है। अब वो नई ज़िंदगी का आगाज़ करे। जिसने शब कदर पे रो रो के तौबा की है, वो रमज़ान के बाद करप्शन छोड़ दे, झूठ छोड़ दे, बददियानती छोड़ दे, दिल दुखाना छोड़ दे। जिसने रमज़ान में रोज़े रखे, तरावी पढ़ी है, वो नई ज़िंदगी का आगाज़ करे। खुदा की रहमत से गुनाह माफ़ हो गए, अब वो आगे बढ़े। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो अल्लाह के घर का हज कर आया वो इस तरह है जिस तरह आज माँ के पेट से पैदा हुआ है। अब नई जिंदगी का आगाज करे। अब वो अपनी